चोरी करने निकला था शातिर चोर, लेकिन किस्मत ने कहा आज नहीं। ये वीडियो देखिए जहां ये जनाब चोरी करके भागने की कोशिश कर रहा था, पर जैसे ही बाहर निकलना चाहा, एग्जॉस्ट फैन के छेद में ऐसा फंसा कि पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। ना आगे जा पा रहा, ना पीछे हट पा रहा, और ऊपर से लोगों की भीड़ वाला पूरा सीन फिल्मी हो गया। घंटों की मेहनत के बाद पुलिस पहुंची और चोर साहब को बाहर निकाला गया। सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं भाई चोरी फ्री थी, लेकिन फंसना एक्स्ट्रा चार्ज। आप बताइए, ये सजा सही लगी या और होनी चाहिए? कमेंट करो और ऐसी मजेदार वायरल खबरों के लिए चैनल को फॉलो सब्सक्राइब करना मत भूलना।